तुझे ऐसे किसने बांधा है? छोटी बहन ने बांधा है। अरे दीदी तू पागल है क्या? ऐसे कौन बांधता है भैया को? पागल, गधी, बेवकूफ कहीं की। अरे छोटी ये क्या कर दिया तूने? इसकी रस्सी क्यों खोली? अब इसको पकड़ना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो जाएगा। छोटी अब जल्दी आ, इसको पकड़ने में मेरी मदद कर वरना एक रिस्क की तरह उड़ जाएगा। ये कैसे हो गया? अरे नहीं यार। अबे छोटी तू पागल है क्या? उसकी रस्सी क्यों खोली तूने? अरे दीदी तू टेंशन मत ले, आज इसको मैं पकड़ के रहूंगी। दीदी मेरी बात ध्यान से सुन, हम चुपके से जाएंगे और जाते ही उसका पैर दबोच लेंगे। और ध्यान रखना चाहे कुछ भी हो जाए हमें उसके पैर नहीं छोड़ने हैं।